नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज वेलफेयर की नई और फ्रेश वीडियो में। 15 मार्च के मुख्य समाचार सभी केंद्रीय कर्मचारियों, राज्य कर्मचारियों, रेलवे कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए। पुरानी पेंशन बहाली, ईपीएस 95 पेंशन, रेलवे पेंशन, वेतन पर आज की बड़ी खबरें। दोस्तों, इससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है, सभी सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों की न्यूज़ से हमेशा जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जी हाँ दोस्तों, नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको हमेशा मिलती रहेगी। दोस्तों, हमारी पहली बड़ी खबर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा ये लेटेस्ट लेटर जारी किया गया है 11 मार्च 2019 को, और इसको भेजा गया है चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ द एयर स्टाफ, चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ को। जी हाँ दोस्तों, ये ऑर्डर महंगाई भत्ते के संदर्भ में जारी किया गया है। आर्म्ड फोर्सेज के लिए महंगाई भत्ते के ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं, जिसका लाभ आपको 1 जनवरी 2019 से मिलेगा और महंगाई भत्ते को 9% से बढ़ाकर 12% कर दिए गए हैं। दोस्तों, हमारी अगली बड़ी खबर, रेलवे कर्मचारियों के लिए लेटेस्ट ऑर्डर जारी किया गया है 6 मार्च 2019 को महंगाई भत्ते के संदर्भ में। जी हाँ दोस्तों, रेलवे कर्मचारियों को महंगाई भत्ते के लिए ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। इसका लाभ आपको 1 जनवरी 2019 से मिलेगा। आपका महंगाई भत्ता 9% से बढ़ाकर 12% कर दिया गया है। और दोस्तों, हमारी अगली बड़ी खबर पुरानी पेंशन बहाली के संदर्भ में है। गवर्नमेंट ऑफ असम फाइनेंस डिपार्टमेंट द्वारा ये अर्जेंट आदेश जारी किए गए हैं 13 मार्च 2019 को। जी हाँ दोस्तों, पुरानी पेंशन लागू होने तक कर्मचारियों के अंतिम बेसिक का आधा पेंशन के रूप में दिया जाएगा। तो दोस्तों, असम गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए काफ़ी अच्छी खबर है, क्योंकि सरकार के द्वारा ये अच्छी पहल की गई है और आदेश भी जारी कर दिए गए हैं। और दोस्तों, हमारी अगली बड़ी खबर ईपीएस 95 पेंशन भोगियों के लिए है। ईपीएस नेशनल एजुकेशन कमेटी के द्वारा ये लेटेस्ट लेटर लिखा गया है 14 मार्च 2019 को। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय संघर्ष समिति के अध्यक्ष माननीय कमांडर अशोक रावत जी ने सभी ट्रेड यूनियन के माननीय अध्यक्ष सचिव, बीएमएस, सीआईटीयू, एआईटीयूसी, एचएमएस, एआईयूटीयूसी, आईएनटीयूसी को पत्र लिखकर निवेदन किया है कि ईपीएस 95 पेंशन धारकों व कार्यरत कर्मचारियों की मांगों को अपनी पार्टी के आने वाले लोकसभा चुनाव के वचननामा में शामिल करने के लिए कोशिश करें। जी हाँ दोस्तों, रिक्वेस्ट की गई है कि लोकसभा चुनाव के मैनिफेस्टो में ईपीएस 95 पेंशन धारकों की मांगे हैं जो उनको घोषणा पत्र में शामिल करें और उनको पूरा करें। जी हाँ दोस्तों, इन पेंशन भोगियों की मांग है कि मिनिमम पेंशन 7,500 प्लस महंगाई भत्ता और परिवारजनों के लिए मेडिकल की सुविधाएं दी जाएं। इन मांगों को लेकर लगातार ईपीएस 95 पेंशन भोगी लगातार आंदोलन कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन सरकार के द्वारा अभी तक इनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया है। और दोस्तों, हमारी अगली बड़ी खबर, न्यू पेंशन स्कीम के मुद्दे पर रेलवे कर्मचारियों का बड़ा फैसला। जी हाँ दोस्तों, न्यू पेंशन स्कीम को रद्द करने समेत तमाम मांगों को लेकर नॉर्थ सेंट्रल रेलवे एम्प्लॉयज संघ के बैनर तले रेल कर्मचारियों ने बुधवार को रैली निकालकर डीआरएम ऑफिस गेट के बाहर सभा की और रेल कर्मचारियों ने कहा कि इस बार लोकसभा चुनाव में न्यू पेंशन स्कीम को रद्द करवाने वाली पार्टी को ही रेलवे कर्मचारियों का वोट जाएगा। तो दोस्तों, ये थे आज के मुख्य समाचार। वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों मित्रों के साथ में फेसबुक, व्हाट्सएप पर भी शेयर करें। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। आपका दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ रहे।